आज हमारे पास पल्सर 150 आई थी। इसमें बहुत इंजन से बहुत ज्यादा नॉइस आ रहा था, बहुत बेकार आवाज आ रही थी। इसमें क्या प्रॉब्लम है वो भी हम आप लोगों को बताएंगे। और इसमें बहुत छोटा सा प्रॉब्लम था, लेकिन एक मैकेनिक के पास जाने के बाद इसमें प्रॉब्लम उन्होंने बताया कि इसमें इंजन का प्रॉब्लम है, पिस्टन का प्रॉब्लम है, बहुत सारा प्रॉब्लम उनको बता दिया। तो कस्टमर हमारे पास आए हैं, तो इसका प्रॉब्लम क्या है चलिए हम आप लोगों को बताते। सबसे पहले इसका आवाज सुनिए और इसका आवाज सुनने के बाद इसका प्रॉब्लम भी बताएंगे और इसका सोल्यूशन भी बताएंगे। जब भी इसमें किक मार रहे हैं या फिर सेल्फ मार रहे हैं तो बहुत बेकार सी आवाज आ रही इंजन से। तो चलिए बताते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम रहेगा। इसमें बहुत आवाज आ रही थी, वो मैग्नेट साइड से बहुत ज्यादा आवाज आ रही थी। तो हमने इसका मैग्नेट कवर इसका सबसे पहले निकाल लेंगे और चेक करेंगे इसका मैग्नेट टूटा है या क्या है। लेकिन जब मैग्नेट कवर निकाले तो ये देख सकते हो उसमें इतनी ज्यादा मिट्टी और कचरा भर चुका है और उसमें ना गंज भी लग चुका है। तो सबसे पहले हम मैग्नेट को खोल लेंगे और इसमें क्या प्रॉब्लम है वो भी हम आपको बताएंगे और इसका क्या सॉल्यूशन रहेगा वो भी हम आपको बताएंगे। इसके लिए आपको पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर ले। अगर आपके पास भी पल्सर 150 है और सेम प्रॉब्लम आ रहा है तो ये चीज जो मैं बताऊंगा अगर ये कर लेते हैं तो आपके भी बाइक में प्रॉब्लम ये सॉल्व हो जाएगा। उसमें सिंपली करना क्या है कि ये बजाज की गाड़ी में जो बहुत ज्यादा ये प्रॉब्लम आती है वन वे की गोली इसमें जंग लगने के वजह से खराब हो चुकी है। और अगर आपकी भी वन वे की गोली खराब हो गई है तो उसको चेंज करें। अगर कटी नहीं है और इस तरह जंग लग चुका है तो उसमें करना क्या है कि आपको सबसे पहले मैग्नेट को बाहर निकाल लेना है वन वे के साथ में, और उसके बाद वन वे की गियर को भी बाहर निकाल के पॉलिश पेपर के मदद से इसको अच्छे से साफ कर लेंगे। ये देख सकते हैं इसमें बिल्कुल जंग लग चुका है, खराब हो चुका है, इसके वजह से इसमें बहुत ज्यादा आवाज आ रही थी। तो इसको करना ठीक है कैसे वो बताते हैं हम आपको। मैग्नेट और उसके वन वे और उसके सारे गियर को बाहर निकाल के अच्छे से क्लीन कर लेंगे इसको, क्योंकि इसमें पानी जाने की वजह से जंग लग चुका है। और इसको अच्छे से साफ कर लेंगे पॉलिश पेपर से, क्योंकि ये पल्सर 150 में मैग्नेट साइड में जो है वो ऑयल नहीं रहता है, इस वजह से इसमें जंग लग जाता है और मैग्नेट से ऐसा बेकार आवाज़ आता है। तो इसके गोली कटी नहीं है, इसके वजह से इसको हम इसी को साफ करके लगाएंगे, अच्छे से पेपर से क्लीन कर लेंगे और इसमें हल्का सा ग्रीसिंग करके एक मैग्नेट की गोली को अच्छे से बिठा लेंगे और यही गोली को लगाएंगे और आवाज़ आपको बंद हो जाएगी। तो वन वे के गियर में भी ग्रीस लगा लेंगे और अच्छे से सेट कर लेंगे और मैग्नेट को बिठा लेंगे। मेन प्रॉब्लम इसमें मैग्नेट के वन वे की वजह से ही आवाज़ आ रही थी, उसकी गोली के वजह से आवाज़ आ रही थी। और हमारे मैकेनिक भाई हैं एक, वो बता दिए कि इसमें इसका पिस्टन का काम है, इंजन का काम है। तो कस्टमर बहुत घबरा गया, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बजाज की गाड़ी में अगर ऐसा आवाज़ आता है तो सबसे पहले मैग्नेट को चेक करें, क्योंकि ज़्यादातर के मैग्नेट से ही आवाज़ आता है और ये प्रॉब्लम रहता है। अभी हमने सारे गोटी को अच्छे से ग्रीसिंग करके वन वे की गियर को सेट करके अच्छे से लगा लेंगे, इसको बिठा के सब जगह अच्छे से ग्रीसिंग कर लेंगे इसके रोलर बेरिंग में और इसको अच्छे से सेट करेंगे। और उसके बाद इसका आवाज़ भी हम सुनाएंगे आपको। अगर हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई है, थोड़ी सी भी नॉलेजेबल लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले अगर आप नए हैं। और अगर आप हमारे चैनल में पहले से हैं तो ये वीडियो को उन तक शेयर कर दीजिए जो पल्सर 150 है जिनके पास और ये सेम प्रॉब्लम आ रहा है, तो उन लोगों को ये वीडियो शेयर कर दीजिए। मैग्नेट को अच्छे से टाइट कर लेंगे और मैग्नेट कवर को अच्छे से फिटिंग कर लेंगे। उसके बाद इसका आवाज़ हम आपको सुनाते हैं, पहले आवाज़ कितना बेकार था और अभी का आवाज़ हम आपको सुनाते हैं। इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया या नहीं आप लोग सुन के बताइए। गाड़ी गियर में दो देता। अगली वीडियो किस टॉपिक पे बनाऊं कमेंट करके ज़रूर बताएं।